चला दूँ? चलो मैं इसका एक छोटा सा शॉर्ट वीडियो ले लेते हैं कैसे निकालने के लिए, है ना? सही बन गया? सही है? दिख गया ना अच्छे से? दिख गया समझी? बहुत गुड बात। अब चल निकालते हैं सेल इफेक्ट। अरे जिनके ऊपर सोडी लगी वो बोल दीजिए, खोल दे तो प्रेस कोई बात नहीं, ये दिखा रहे लेकिन दिख गया वो वीडियो देखिए चल रही